तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? होप करते हैं अच्छे होंगे, अच्छे ही रहना। ये गाड़ी अभी इधर फंस गया था, इधर से आगे नहीं निकल पा रहा है। क्या हुआ? ये टाटा का ट्रक है। देखते हैं अभी टाटा का पावर कितना है। इधर से अगर निकल गया तब सोचेंगे कि टाटा का पावर बहुत है। नीचे वो कंक्रीट खाली हो रहा है, ये बिल्डिंग के काम चलेगा। हाँ, बहुत बड़ा बिल्डिंग है। अरे भाई, क्या हो गया?